एक ट्रेन में 12 लड़के चढ़ गए। अब लड़के तो लड़के होते हैं, मस्ती किए बगैर रह ही नहीं सकते। तो प्लान बनता है क्यों ना ट्रेन की जंजीर खींची जाए, थोड़ी मस्ती संगीत करी जाए। अब जंजीर खींचने पर फाइन होता है 6,000 रुपए। सब 5 से 500 रुपए मिलाकर एक लड़के के पास रखवा देते। संगीत है कि जब गार्ड आएगा तो फाइन दे देंगे। साथ ही एक बूढ़ा आदमी बैठा है, ये सब देख रहा होता है, जो बेचारा शायद अपनी जिंदगी के आखिरी दिन काट रहा होता है। अचानक से एक लड़के का दिमाग काम कर जाता है। आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।